अरे बाप रे बाप, पापा आप ये क्या कर रहे हो? आप मेरी इस तलवार वाली पेंटिंग को क्यों काट रहे हो? आपको पता नहीं है, ये तलवार वाली पेंटिंग मुझे राजा के बेटे मोनू ने मेरे बर्थडे पर गिफ्ट में दी थी। अगर राजा के बेटे को ये बात पता चलेगी तो उसके दिल पर क्या बीतेगी? अरे मेरी प्यारी चिंकी बेटी, तुम्हें पता नहीं है, मैं इस तलवार वाली पेंटिंग को काट नहीं रहा हूँ। मैं तो इस पेंटिंग के साइड से फालतू हिस्सा हटा रहा हूँ ताकि तुम्हारी पेंटिंग और भी सुंदर दिखे। और जब राजा का बेटा आएगा और इस पेंटिंग को देखेगा तो उसका दिल खुशी से झूम उठेगा। अरे वाह पापा, आप तो बहुत अच्छे हो। आप मेरी पेंटिंग को काट नहीं रहे हो बल्कि उसे और भी सुंदर बना रहे हो। लेकिन पापा, आप इतनी मेहनत करते हो फिर भी ये बच्चे आपकी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते। अरे नहीं चिंकी बेटी, तुम्हें पता नहीं है, ये बच्चे हम जैसे मेहनती लोगों को ही सपोर्ट करते हैं। तो प्यारे बच्चों, देर किस बात की, जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके दिखा दो चिंकी को अपना असली पावर। अरे वाह पापा, ये बच्चे तो कितने अच्छे हैं। इन्होंने तो आपकी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया।